नाम रुपेश कुमार हुआ। मैं बरियारपुर से आया हूँ। मेरे लगभग 6 महीने से कमर में पॉइंट से लेके बाएं पैर के नीचे तक दर्द रहता था। काफी रहता था, चल फिर भी नहीं सकते थे। दवा खा रहे थे, कुछ देर के लिए आराम लगता था, लेकिन कुछ वैसा बुझाया नहीं कि क्या है ना है। उसके बाद हमने सतीश कुमार का वीडियो देखा फेसबुक पे, उसी के माध्यम से हम इनके पास आए। आज 3 दिन थेरेपी लिए, बिल्कुल 100% हमारा जो भी था उसका समाधान मिल गया।